ये स्पाइन इनका बैंड हो चुका है। आप देख सकते हैं ये पूरा स्पाइन इनका कर्व है, ये पूरा कर्व चेंज है, ऊपर से भी टेढ़ा हो गया और नीचे से भी टेढ़ा है। और ये प्रॉब्लम हुआ है इनको जिम में वेट लिफ्टिंग के वजह से, ओवर वेट उठाने के वजह से इनका स्पाइन बैंड हो गया है। लूज लूज, सांस लीजिए और पास आओ, छोड़ दीजिए, लूज, एकदम लूज। पूरा स्पाइन टेढ़ा है। सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, लूज लूज, एकदम लूज छोड़िए, ढीला ढीला छोड़िए।